नमस्कार। आज हूँ जुलाई 16 तारीख। कौन रही पाणीपागर खबर चलतु जाना। जाना पूर्व मो चैनल नुआ थे मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ, पाखे घंटी बटन को देवे ऑल उपर क्लिक करूँ, जहाँद्वारा मुझे जितेबाला भी वीडियो अपलोड करी सर्वप्रथम आप देखिपारे। चलतु खबर उपर नजर पकाइबा। आसंता 2 दिन उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। लघुचाप वेल मार्क लो प्रेशर रे परिणत। राज्य में लघुचाप जनित लगाण वर्षा लगी रही। आसंता 2 दिन उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सृष्टि हेउथिबा लघुचाप क्षेत्रटी अधिक घनीभूत होई वेल मार्क लो प्रेशर रे परिणत होइछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं यह संलग्न उत्तर ओडिशा पश्चिम बंग उपकूल में एक सदृश लघुचाप बलय सक्रिय रही। भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आगामी 2 दिन मध्य यह सिस्टम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी उत्तर ओडिशा एवं गांगेय पश्चिम बंग अतिक्रम करिवो। एहार प्रभाव में राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु आहरी अधिक शक्तिशाली हेबा सह व्यापक वर्षा हेबार संभावना रही। आज सकाळु ओडिशार विभिन्न भाग में मध्यमरु प्रबल वर्षा लगी रही। विशेषकर उपकूल और उत्तर ओडिशार केतेक जिले में गत 24 घंटा मध्य 5 ରୁ 10 सेमी पर्यंत वर्षा रेकर्ड कर जाइछि। आगामी 2 दिन पर्यंत राज्यर अधिकांश स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेब, किंतु किछि निर्दिष्ट उत्तर उपकूल एवं आभंतरणीय जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार आशंका रही। केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, भद्रक, जाजपुर एवं केन्दुझर भली जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा पर सतर्क कर जाइछि। एमिति देश विदेशर अपडेट और पाणीपागर खबर जाना एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ। भल लगे भिडियोटी को लाइक करूँ। रहुछि नमस्कार।